मैं हूं आपके साथ आयुष्मा और आपने लॉग इन किया है फिल्मी बीट। बाहुबली एक्टर प्रभास इन दिनों दुबई में फिल्म साहो की शूटिंग कर रहे हैं। फिल्म के सेट से एक्टर की तस्वीरें लीक हुई हैं और दुबई के लोकल मार्केट में ये सीन शूट हो रहा है। तस्वीरों में प्रभास सुपर बाइक पर बैठे काफी डैशिंग लग रहे हैं। उनके फैंस के बीच एक्टर का ये लुक तेजी से वायरल हो गया है। तस्वीरों में एक्टर ने लेदर जैकेट पहनी है और वो एक स्टाइलिश स्पोर्ट्स बाइक पर बैठे हुए हैं। फिल्म के डायरेक्टर इस बात का खासा ध्यान रख रहे हैं कि कोई भी तस्वीर या कंटेंट की जानकारी पब्लिक ना हो। दुबई में शूट हो रहा चेज सीक्वेंस महंगी गाड़ियों, वॉल्वो बस, सुपर बाइक्स के साथ फिल्माया जा रहा है। साहो में जबरदस्त एक्शन और स्टंट सीन्स देखने को मिलेंगे। बाहुबली के बाद प्रभास साहो में नजर आएंगे। फैंस उन्हें सिल्वर स्क्रीन पर देखने के लिए काफी बेताब हैं। साहो में प्रभास के अलावा श्रद्धा कपूर, नील नितिन मुकेश, एवलिन शर्मा, मंदिरा बेदी नजर आएंगी। प्रभास की पॉपुलैरिटी को देखते हुए साहो को तेलुगु, तमिल, हिंदी और मलयालम भाषा में डब किया जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। टेलीविजन और बॉलीवुड की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहिए फिल्मी बीट।